फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए फ्रेंड, आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में बहुत ही सिंपल तरह से रिंगटोन चेंजेस सेट कैसे कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो आइए फ्रेंड वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंजेस सेट करने के लिए सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग को ऑन करेंगे। सेटिंग ऑन करने के बाद में यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जिसमें यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है साउंड का। आपको यहाँ से साउंड पर क्लिक करना है। साउंड पर क्लिक करने के बाद में यहाँ से आपको इस तरह का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो यहाँ से आपको ऑप्शन देखने को मिलता है फ़ोन रिंगटोन का। आपको फ़ोन रिंगटोन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको सारे रिंगटोन देखने को मिल जाती है। आप जो भी सेट करना चाहते हैं आप इस तरह से यहाँ सेट कर सकते हैं। सेट करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको बैक होना है। बैक होने के बाद में फ्रेंड यहाँ से आप अपने फ़ोन में रिंगटोन सेट कर सकते हैं। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक